राष्ट्रीय पशु घोषित करें। और ये हमारा मजहब कहता है कि गाय के दूध में शिफा है, गाय के घी में शिफा है और गाय के गोश्त में दवा है। तो हम तो कहते हैं कि गायों को सम्मान दो। गाय आज कूड़े पे नरक खा रही है, आज गाय गंद खा रही है, तो इनको सम्मान देने का काम करें, इनको इज्जत देने का काम करें। आज हम सब पूरे इलाके की तरफ से कह रहे हैं कि उनको सम्मान देने का काम करें और इस पशु को राष्ट्रीय घोषित बनाने का काम करें। जय हिंद, जय भारत।